हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो। दोस्तों आज आपके लिए लेकर आए वेंटिल डी सिरप। वेंटिल डी सिरप जो होती है वह सूखी खांसी के लिए बहुत अच्छी सिरप होती है और इसे बच्चा या बूढ़े व्यक्ति भी ले सकता है। और यह इसकी की बहुत अच्छी बात है कि इस सिरप को डायबिटिक पेशेंट भी ले सकता है क्योंकि ये शुगर फ्री सिरप होती है। दोस्तों ये आपको किसी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी और यह मैक्रो कंपनी की होती है। यह सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छी होती है। गले में खसखस होना या सांस न ले पाना उसके लिए बहुत अच्छी सिरप होती है वेंटिलेटरी सिरप।